जो आप इंजेक्शन देख रहे हैं दोस्तों, इसका नाम है जेंटा। जेंटा इंजेक्शन है, बहुत जबरदस्त है। 80 mg का इंजेक्शन आता है 2 ml के एम्पुल में। इसके यूजेस की बात करते हैं, कौन सी बीमारी में इसका यूज किया जाता है। ये एंटीबायोटिक इंजेक्शन है, काफी कम पैसों में मिलने वाला एंटीबायोटिक है, काफी सस्ता। ये जैसे निमोनिया हो जाना, सर्दी हो जाना, या किस तरह का इन्फेक्शन हो जाना, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाना, कट जाना, छिल जाना, जख्म हो जाना, या किस तरह का भी पुराना जख्म हो गया, सही नहीं हो रहा है, तो उसको डॉक्टर इस कंडीशन में यूज करते हैं। या लंग्स में कोई इन्फेक्शन हो गया है, या लंग्स में कोई दाग वगैरह पड़ गया, सूजन आ गई, उन कंडीशन में भी इसका यूज किया जाता है। काफी अच्छा रिजल्ट है। इसका इस्तेमाल कैसे करना है दोस्तों, 7 दिन तक नॉर्मली इंजेक्शन दिया था। आईवी और आईएम दे सकते हैं, आईवी 16 दिन होता है, आईएम दे सकते हैं, काफी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो इस तरीके से इसका जेंटामाइसिन का यूज कर सकते हैं। वीडियो हमारी पसंद है, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।